कौन है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? वो जो रातों को रो रो कर अपनी उम्मत के लिए दुआ करते थे, वो जो ताइफ में पत्थर खाकर भी माफ कर गए, वो जो मौत के वक्त भी उम्मती उम्मती कह रहे थे। वो भूखे रहे लेकिन शिकायत नहीं की। और हम क्या जिस उम्मत के लिए वो रोए हम वही हैं? और हम क्या उनके नाम के लायक भी हैं? और हम क्या सच में उनके उम्मती कहलाने के काबिल हैं? आज बस इतना कर लो, एक दुरूद पढ़ लो।